एक जंगल में था सांप बड़ा, अनदेखा था बच्चे खा जाता, परिंदे रोए सब डर जाए, जंगल में था शोर मच जाता। आया आया बहादुर तोता, घोंसले वाला प्यारा तोता, अगले से असने कान दुखाया, सब्र परिंदों को बचाया। तोता रोया चेखा पहले, फिर तरकीब से को आई, शहजादी नहाने आई, हार की चमक आंखों में छाई। आया आया बहादुर तोता, मीठी बातें करता तोता, हार उठाया चोंच में अपने, सिपाही पीछे भागे झट से। भागता भागता घोंसले आया, सांप वहीं पर बैठा पाया, हार पहनाया सांप के गले, सब परिंदे देखे जंगल ले, सिपाही आए सांप ललकारा, पर अंजाम उसका बरता। सांप देखो ये जख्मी हो गया, नाचो सब जश्न मनाओ। खत्म हवा जंगल का खतरा, जीत गई अक्ल हार गया जोर, हौसला बन गया सबका शान, बहादुर तोता सबका हीरो, सीखो बच्चों अक्ल करो।